अरे अरे, ये मैंने क्या कर दिया। जब मैंने रात के बचे हुए चिकन में से एक बोटी और किचन में रखी हुई एक प्याज और 2 हरी मिर्च, थोड़ा सा नमक और चाट मसाला और फ्रिज में रखी हुई थोड़ी सी चीज़, फिर इनमें डाली 2 अंडे और इनको खूब फेंट दिया। पैन को ऑयल से ग्रीस किया और डाला इसमें बनाया हुआ बैटर, ऊपर से ढक दिया। 5 मिनट का दम उल्टा पलटा के जब प्लेट में निकाला तो गर्मा गर्म चीज़ चिकन ऑमलेट हो गया तैयार, बाजार से भी मज़ेदार।